अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल महार। वो नात खां हज़रात जो नात ख्वानी में शौक़ रखते हैं उनके लिए एक बहुत ही खूब लेकर आया हूँ कि वो भी बिल्कुल नात ख्वानों जैसी आवाज़ में नात पढ़ सकेंगे। तो चलो मेरी वीडियो को एंड तक देखना और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन के बटन को भी दबा देना ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। उन नात खां के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त ऐप लेकर आया हूं कि वो इस ऐप के ज़रिए अपनी आवाज़ को बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं। तो चले देखते हैं कि वो कौन सा ऐप है और वो प्ले स्टोर से भी आपको मिल जाएगा, तो आप उसे इजी यूज़ कर सकते हैं। तो देखते हैं वो कौन सा ऐप है। जी नाजरीन, जैसा कि आप ये देख रहे हैं कि ऑडियो लैब, ये वो ऐप है जिसके ज़रिए आप अपनी आवाज़ में इको डाल सकते हैं। तो देखते हैं, मैंने ऑलरेडी कोई नात पढ़ रखी थी। स्टार्ट से वीडियो स्टार्ट करते हैं इसको। जी, जब इसे आप ओपन करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। बहुत सारे फंक्शन हैं इस ऐप में। आप अपनी ऑडियो को ट्रिम भी कर सकते हैं, मिक्स ऑडियो भी कर सकते हैं, मार्ज ऑडियो भी का ऑप्शन है, टैग एडिटर भी है, रिकॉर्ड ऑडियो भी है। तो हमें फ़र्स्ट ऑल जाना है रिकॉर्ड ऑडियो पर। यहाँ पर हमने स्टार्ट कर देना है और यहाँ पर आपने जो आपको नात आती है या जो भी आपने यहाँ पर पोट्री वगैरह करनी है तो वह आप इस पर क्लिक करके आप अपनी ऑडियो जो है रिकॉर्ड करें। और इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, मैं आपको एक नात सुनाता हूँ। तो नात सुनाने के बाद आप उसमें किस तरह इको डाल सकते हैं यह भी मैं आपको बताऊँगा। तो चलो मैं नात पढ़ता हूँ पहले। मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, मेरे ख़याल को निस्बत हुई मदीने से, मेरे निस्बत हुई मदीने से, महक गुलाब की आने लगी पसीने से, मेरे ख्याल को। जी नाज़रीन, ये मैंने नात पढ़ी है तो आप इसे ऑडियो के बगैर अब हम इसे सुनते हैं कि ये किस तरह है। मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से। जी नाजरीन, ये बिल्कुल ही सिंपल थी नात। तो अब हम इसमें इको डालेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें इसे सेव कर लेना है, यहाँ पर क्लिक करना है। ये हमारी ऑडियो सेव हो चुकी है। अब हमने वापस जाना है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन होगा साउंड मास्टरिंग, ये देखें, ये आपने इस पर जाना है और वो जो आपने ऑडियो की है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर इको का ऑप्शन दिया हुआ है तो आपने ये अप्लाई कर देना है। तो अब हम देखते हैं, अगर आपने कुछ आगे पीछे करना है
BPM, बीट्स या डिके वगैरह, तो आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर रखूँगा इसका। मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, मेरे ख्याल को निस्बत हुई मदीने से, महक गुलाब की आने लगी पसीने से, मेरे ख्याल को। जी तो इसमें ये मैंने इको डाल दी थी। तो आपको कैसी लगी ये वीडियो? तो आपने अगर इसे सेव करना है तो यहाँ पर जो ये रेड कलर का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको आप क्लिक कर दें। ये आपकी कन्वर्टिंग ऑडियो को MP3 में हो चुकी है। अब ये सेव हो चुकी है, आप इसे यूज़ भी कर सकते हैं कहीं भी। तो मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करते हैं। जज़ाकल्लाह।